कुत्ता मत पालिए। घर के अंदर आप कुत्ता पालिए, लेकिन किस कंडीशन में? अगर आप कुत्ते को द्वारपाल बनाकर ही रख रहे हैं तो अच्छा, मतलब आप उसका स्थान द्वार पर ही रखें तो वो कुत्ता आपके घर में होना चाहिए। मैं गिरा होया बंदा जमा नीच बल्ली है, ओरा के सिरा पर नहीं रीच बल्ली है। न्योली आला रे पीस तरिया कर, झूठे वह ओवे सीनी स्पीच बल्ली है।